आप क्या कर रहे हो? सुबह स्कूल जा रहे थे, लग गई ना चोट। चलो उसी से लग गया, कोई बात नहीं। चलो हम कुकिंग करते हैं। ये देखो यहाँ पे फ्रेंड्स बैठे हैं आपकी, ये इनके लिए चलो खाना बनाते हैं, ठीक है। अरे आइसक्रीम खाने लगे क्या? ये आपका आइसक्रीम, फ्रेंच फ्राइज, पिज्जा, पॉपकॉर्न सब कुछ रखा है, सब खाना एक एक करके। चलो चलो कुकिंग करो, कुकिंग करो। चलो क्या बनाओगे बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ क्या बनाओगे। ग्रेप्स काटोगे ग्रेप्स? चलो काटो। वेरी गुड। अरे वाह, ये हमारा ग्रेप्स कट गया और यहाँ पे हमारा खाना बन रहा है। अभी टिया काट रही है गुआवा। वेरी गुड, वेरी गुड। यहाँ पे कुकिंग कर रही है टिया और बनाना पील कर रही है। टिया को लगी है भूख तो टिया खाएगी बनाना। टिया बनाना खाओगे ना? वेरी गुड। और क्या आप कटोगे? इनको भी कुछ दे दो खाने के लिए, ये बेचारी भूखी बैठी है। बेबी को भी कुछ दो। बेबी के लिए फ्रिज में दूध रखा होगा, निकालो। निकाल लो। आराम से आराम से। सॉरी, जो सामान एक्स्ट्रा है उसको यहाँ पे रख दो अंदर, जिसका जरूरत नहीं है ना इसके अंदर रख दो। ये स्टोरेज है ना यहाँ पर, हाँ, ताकि आपको सामान नहीं गिरे, ठीक है। ये वेरी गुड, रख दो। आमलेट बनाओगे ना अभी? चलो आमलेट बनाने के लिए रख दो, जल्दी से बना दो आमलेट। और बेबी के लिए फ्रिज से मिल्क लगा के दे दो। ये लो। यहाँ रखा है आमलेट और बेबी पी रहा है मिल्क। उसके हाथ पकड़ा दी। अरे वाह, वेरी गुड। हमारा आमलेट बन के रेडी हो गया। चलो, वेरी नाइस गाइस, हैप्पी समर्स डे। हैप्पी समर्स डे। बस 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 ये बस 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 बस। See ya.